हेलो पिला माने वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पिके किड्स एजुकेशन। आज आम ये वीडियो रे शिखिबा विभिन्न प्रकार पशु मानकर नाम इंग्लिश एवं ओडिया रे। जदि आपण माने आम चैनल को एबे जा सब्सक्राइब करि नाहंती ताले जल्दी जल्दी चैनल टी को सब्सक्राइब करि नियंतु आउ पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस कर दियंतु। यह द्वारा आपण माने हमर नुआ वीडियो रो नोटिफिकेशन पाई परिबे। ताले चलंतु देरी न करी वीडियो टी को स्टार्ट करिबा। एस आस को ओडिया रे गधु कहा जाए। BOAR बोर को ओडिया रे बारह कहा जाए। DEAR डियर को ओडिया रे भालू कहा जाए। COW काऊ को ओडिया रे गाय बोले। CAT कैट को ओडिया रे बिराड़ी कहा जाए। CAMEL कैमल को ओडिया रे ओटो कहा जाए। DEER डियर को ओडिया रे हरिण कहा जाए। DOG डॉग को ओडिया रे कुकुर कहा जाए। एलिफेंट को ओडिया रे हाथी कहा जाए। FOX को ओडिया रे कोकिशियाल GOAT गोट को ओडिया रे छेली कहा जाए। हॉर्स को ओडिया रे घोड़ा कहा जाए। जैकल को ओडिया रे बिलुआ कहा जाए। लियोपार्ड को ओडिया रे चितवा को कहा जाए। LION लायन को ओडिया रे सिंह कहा जाए। कंगारू को ओडिया रे कंगारू कहा जाए। MANGOOS मंगूज को ओडिया रे नेवड़ो कहा जाए। MONKEY मंकी को ओडिया रे मांकड़ कहा जाए। OTTER ओटर को ओडिया रे उध कहा जाए। PIG पिग को ओडिया रे घुसुरी कहा जाए। रैट को ओडिया रे मूसा कहा जाए। SQUIRREL स्क्विरल को ओडिया रे गुंडुची कहा जाए। SHEEP सिप को ओडिया रे मेंढा कहा जाए। RABBIT रैबिट को ओडिया रे ठेकुआ कहा जाए। TIGER टाइगर को ओडिया रे बाघ कहा जाए।
WOLF वोल्फ। वोल्फ को ओडिया रे कहा जाए गधिया। ZEBRA जेब्रा। जेब्रा को ओडिया रे कहा जाए चित्रित घोड़ा। तो पिला माने ए वीडियो रे आमे विभिन्न प्रकार पशु मानकर नाम ओडिया एवं इंग्राजी रे शिखिले। तो वीडियोटी केमिति लागिला कमेंट करी जणाइबे। जदि वीडियोटी आपण माननकु भल लागिथिबो तो लाइक करिवे, शेयर करिवे और आम चैनल पीके किड्स एजुकेशन को सब्सक्राइब करने जमा भी भूलिबेनी। धन्यवाद।